भाई काफ़ी लोगों का ना ये सोचना होता है कि हम चीज़ ले लेंगे लेकिन ब्रांड की लेंगे, बेशक हल्की लेंगे तो ये उस हिसाब से परफॉर्मेंस देगा। कुछ समझ नहीं आता ना कि बजट में जिनको एक साउंड बार नहीं मिल रहा कि भाई मेरा बजट है अंडर 5000, मेरा तो ये मानना है आप जाएं। हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। तो आज ये वीडियो है भाई बजट किंग्स के लिए। जैसे कि अपने ज़्यादातर सब्सक्राइबर होते हैं वो चाहते सस्ते में अच्छी और कंपनी वाली चीज़ मिल जाए। तो भाई तुम्हारे भाई ने काफ़ी सर्च करा, मैंने कहा यार बहुत कुछ साउंड बार हो गया, अब होम थिएटर भी करते हैं, जैसे अपने लैपटॉप डेस्कटॉप या फिर दुकान वुकान वाले बंदों के लिए। तो ये है तो है क्या, ये है भाई LG एक्सबूम 2.1, जो आप मॉडल दे सकते हैं LK72B बेस ब्लास्ट प्लस। तो इसको अनबॉक्सिंग करने से पहले भी थोड़ा बॉक्स पे पढ़ लेते हैं। एक्सपीरियंस पावरफुल सराउंड साउंड मल्टीमीडिया स्पीकर सिस्टम USB FM पोर्टेबल लॉक्स इन SD कार्ड रिमोट कंट्रोल एंड जो बेस्ट पार्ट ब्लूटूथ है इसके अंदर। और बॉक्स आपको इसका कुछ ऐसा मिलेगा। सबसे पहले ऊपर से इसको ओपन करते हैं तो आप इस तरह चेक करेंगे, सेफ्टी के लिए ये लगाया हुआ है। अब हम इसी को पुल कर लेंगे, तो ही उठा के बॉक्स में से निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं गाइस, हमने इसको ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले हमें मिलता है इसका मल्टीमीडिया स्पीकर सिस्टम, मतलब यूज़र मैनुअल इसका। नेक्स्ट हमें मिलती है इसकी पावर कॉर्ड। फिर हमें मिलता है एक छोटा सा क्वालिटी वाला रिमोट, क्वालिटी सही है भाई बिल्कुल। देन उसके बाद मिलती है हमको क्या, ये बैटरीज। अब हम इसको यहाँ से ओपन करेंगे तो सबसे पहले निकलते हैं सैटेलाइट स्पीकर्स। आप देख सकते हैं, इसको भी अनरैप करेंगे। पहले एक बार देख लेते हैं पूरा पूरा सामान। कॉम्पैक्ट साइज का LG का सब ऊपर। अब इसको अनरैप करते हैं। काफ़ी अच्छी फीलिंग है इसकी, बटन्स की बहुत ही अच्छी रबड़ यूज़ करेगी है। बिल्कुल भी कहीं से भी आपको ये चीप फील नहीं करवाएगा जब आप इसको यूज़ करना स्टार्ट करोगे। रिमोट में भी भाई बातचीत होनी चाहिए। अगर इतना अच्छा प्राइस पे करता है बंदा तो उसको हर चीज़ में प्रीमियम फील आनी चाहिए। तो ये कंपनी से तो भाई हम वो भी उम्मीद लगा भी नहीं सकते कि हमें हमारे साथ कुछ ऐसा फ्रॉड होगा। बट मेरे को लगता है इसकी साउंड देखते कैसी होगी 5000 के हिसाब से, मतलब 4500 के हिसाब से, क्या ये वर्थ इट है कि नहीं। तो आपको अपना जेन्युइन रिव्यू दूंगा मैं। तो भाई हमने इसमें रिमोट के सेल डाल लिए हैं। अब इसको हम प्लग करते हैं और अपने कंप्यूटर के ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं इसको। कंप्यूटर वाले से बढ़िया। तो दोस्तों हमने इसको अपने कनेक्ट कर लिया अपने टीवी के साथ। एंड
आप देख सकते हो सामने डिस्प्ले वैसे आपको ये लग रहा होगा कि ये ऐसे क्यों कर रही है, लेकिन ये सिर्फ रिकॉर्डिंग अटेम्प्ट कर रही है क्योंकि दोनों की फ्रिक्वेंसी मैच नहीं हो रही। तो आप देख सकते हैं सेटेलाइट स्पीकर कुछ ऐसे दिखते हैं एंड वूफर, इसका सब वूफर कैबिनेट कुछ ऐसा दिखता है। सामने इसका मिलता है छोटा सा सब वूफर एंड गुड लुकिंग ड्राइवर्स। लुक्स अच्छे हैं लेकिन साइज़ छोटा है, लेकिन वही है ना, कंपनी में क्या ही कर सकते हैं। सामने आपको मिलते हैं 2 रिफ्लेक्स पोर्ट, वर्किंग है कि नहीं फ्लैश लाइट जला के देखते हैं। अरे ये क्या है भाई, ये तो डिज़ाइन है बस, ठीक है ये डिज़ाइन है, चलो डिज़ाइन के लिए दे रखा है भाई। तो आप देख सकते हैं सामने बटन, जो सामने बटन से देख सकते हैं पावर, और इस फंक्शन मतलब F मतलब फंक्शन, जिससे आप मोड चेंज करेंगे, वॉल्यूम माइनस वॉल्यूम प्लस, प्रीवियस ट्रैक, प्ले पॉज, नेक्स्ट ट्रैक, बेस यहाँ से माइनस, यहाँ से प्लस, यहाँ पे आप पेन ड्राइव लगा के गाने बजाओ, और ये ऑक्स इन। और भाई कसम से भाई आपको शायद इसमें नहीं पता लग रहा होगा, लेकिन बहुत हाई क्वालिटी की डिस्प्ले पता लग रहा है कि ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले है। एंड यहाँ पे आप अपना SD कार्ड लगा सकते हैं, मतलब अडेप्टर लगा के SD कार्ड लगेगा, जो एक बड़े वाला आता है ना। पीछे आप देख सकते हैं ऑक्स इन, अगर आप अपने कंप्यूटर में ऑक्स से यूज़ करना चाहते हैं तो नॉर्मल RCA2 ऑक्स वाला जो वायर होता है उससे लगा के कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी लगेगी पावर केबल, यहाँ पे आपका वर्किंग बेस रिफ्लेक्स पोर्ट, जो कि आप देख सकते हैं। और आपको अगर आइडिया दूं इसके साइज़ का तो आप मेरे हाथ देख सकते हैं, ठीक है। डेस्कटॉप या फिर कंप्यूटर पे रखने के लिए बहुत ही बेहतरीन आइटम है। तो यार अब गाने बजा के देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस है इसका। अगर हम भाई, काफ़ी लोगों का ना ये सोचना होता है कि हम चीज़ ले लेंगे लेकिन ब्रांड की लेंगे, बेशक हल्की लेंगे, तो ये उस हिसाब से परफॉर्मेंस देगा। तो अभी पता कर लेते हैं, अगर जैसा भी मेरा एक्सपीरियंस होगा वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अब इसका रिमोट है, जो कि एक सुपर डुपर हाई क्वालिटी का है। ना भरोसा हो तो आप जो ऑलरेडी यूज़ कर रहे हो उसको पता होगा इसके बारे में। एंड आप मेरे को बताना वीडियो क्वालिटी कैसी है आजकल, तो मैं आपको बताऊंगा ये फ़ोन है तो है कौन सा। एंड वॉल्यूम देखो अभी मैक्स कितनी जाती है, मैक्स, अरे ये रुक ही नहीं रहा भाई, मैक्स जाती है इसकी वॉल्यूम 40। मैक्स वॉल्यूम भी करके देखेंगे पहले। 0 to 10 जाता है इसका बेस का लेवल। कुछ कंपनियां होती हैं इतने वॉट्स इतने वॉट्स इतने वॉट्स, ये सिर्फ 40 वॉट्स का है, बट इसकी आवाज़ इतनी अच्छी है ना अभी।
सीरियसली गाइस, मेरे को तो लगता है अनब्रांडेड प्रोडक्ट लेने से ज़्यादा बेटर तो यही रहेगा। अगर जिनको कुछ समझ नहीं आता ना कि बजट में जिनको एक साउंड बार नहीं मिल रहा कि भाई मेरा बजट है अंडर 5000, मेरा तो ये मानना है आप जाएं LG की तरफ, क्योंकि इसका मतलब साउंड डिज़ाइन यार कुछ अलग ही है इस वाले का भी। गलो किस बंदा मिले सामने चंद्रा दी कुड़ी यो मसला कुड़ी मंगदी बदा मैं आना तसला फिर मिलेंगे मैं फुल बनना तू तारा सजना कल्ला ते कवारा सजना मिलना चाहूं दोबारा सजना फिर ना ला दी लारा सजना ना पैसा कोने पाल या प्रेम तेरी मुंह में भी ना चलती जवल जितनी पौके ने दिल पे गलती ने पहचान कैसे छोड़ा मैंने इन्हें हैरान गुरुग्राम करा मैंने पहला पूरा मैदान गैर कानूनी करे काम बोले जयराम को। दोस्तों इस तरह के फंक्शंस उसमें नहीं है तो मुझे बहुत सही लगा। रिमोट भी दोस्तों इतना मतलब इन चारों सिस्टम्स में सबसे एक और नई वीडियो में तो आज हमारे चैनल पे अनबॉक्स होने वाला JBL पार्टी बॉक्स एनकोर इसेंशियल, और जो कि है JBL बाय हरमन। एंड आपको एक चीज और दिखाता हूँ, काफी लोग कंफ्यूज रहते हैं। हरमन Shut up, nutter. Stop it, Will. Ooh, you stick out. फिर इसको यूज करने के बाद फट से एनर्जाइज हो जाती है, वो पागलों की तरह उछलने भी लगती है और भागने भी। शो क्या? उससे बताया क्यों नहीं? और प्रॉब्लम क्या है? क्या बताऊं मैं? वो कोई बॉम्ब नहीं है, इट्स अ सैनिटरी पैड, ओके? और इसमें छुपाने वाली क्या बात है? आप सबको मैंने इसका साउंड टेस्ट, मूवी टेस्ट, यूट्यूब पे वीडियोस देखने वाले टेस्ट, ठीक है, A to Z चीज़ सुनाई है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा अंडर 5000। और मुझे तो लगता है ये 100% वर्थ इट है, बिकॉज एक तो ये मतलब ब्रांडेड है, प्रीमियम ब्रांड है, ऐसी वैसी कोई ब्रांड नहीं है। प्रीमियम ब्रांड्स हैं दुनिया में, लेकिन ये प्रीमियम कैटेगरी के ब्रांड है। LG, सैमसंग, सोनी एंड आपका JBL हो गया। कल आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं, पॉल ऑडियो हो गया, क्रिएटिव, ये सब प्रीमियम ब्रांड्स आती हैं। सुपर डुपर हैवी मत बताना मेरे को कुछ। तो आप मेरे को बताइए कैसा लगा आपको ये। पर मेरी तरफ से ये वाला प्रोडक्ट 100% अप्रूव्ड, अंडर 5000 ज़बरदस्त चीज़ है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।